नाजरीन, बड़ी बड़ी बदतहजीबियों में से ये भी बहुत बड़ी बदतहजीबी है कि लोग किस अंदाज में अपने चेहरे को बिगाड़ बिगाड़ कर छींकते हैं। तो मैं कहा था, हाँ छींकते हैं। आइए देखते हैं इस वीडियो में। अच्छा, हाँ, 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 हाँ। 1 घंटे बाद दो घंटे बाद अच्छा। नंबर 2 पे बेहुदा छींक है। नंबर 3 पे ये वाली बेहुदा छींक है। और नंबर 4 ये है। नंबर 5 पे हद हो गई। नंबर 6 पे तो बेहूदगी की हद हो गई। अच्छा। नंबर 7 ये क्या था, मुझे खुद नहीं समझ आई। ये है नंबर 8, जो कि काफी हद तक सादा तरीन छींक है। और नंबर 9 पे तो मेरे अंदर की खुजली फैमिली जाग जाती है। बहुरामी राजा जी, बहुरामी। तो नाजरीन, कैसा लगा आपको ये बेहुदा छींक कॉम्प्लेक्शन, हमें जरूर बताइएगा। हाँ, अच्छा।